एक ऐसी कहानी जो हर कल्चर में मिलती है। एक महाबार, एक नौका और एक इंसान जो सब कुछ बचाता है। क्या यह सिर्फ कहानी है या कुछ ऐसा हुआ था जो पूरी दुनिया ने याद रखा? हिंदुइज्म में मनु को मत्स्य अवतार ने वार्न किया, एक बोट बनवाई। उस बोट में मनु ने हर प्रजा का बीज बचा के रखा। बाइबल में नोआ ने एक आर्क बनाया। गॉड ने कहा दुनिया डूबेगी, सिर्फ तुम बचोगे, साथ में हर प्राणी का एक जोड़ा। ग्रीक मिथोलॉजी के अनुसार ड्यूकालियन और पिर्रा ज़्यूस के फ्लड के बाद बच गए। फिर उन्होंने दोबारा इंसान की रेस शुरू की। उत्नपिष्टिम को भी गॉड्स ने वार्न किया। एक फ्लड सब कुछ बहा ले गया, पर उसकी नौका ने एक नए युग की शुरुआत की। अलग अलग जगह, अलग अलग टाइम, पर सब कहानी एक जैसी। एक बोट, एक हीरो और एक महाफ्लड। क्या सच में पूरी दुनिया डूबी थी या ये सब कहानियां एक ही मेमोरी का हिस्सा हैं?